दिखाऊं कौन जेबे वाली चीज आई। तो ये देखो गाइस, देख सकते हो फिलहाल। जूमिंग करके बताओ तो क्वालिटी है। हाँ तो वही जूमिंग तो बता देनी। ये देखो गाइस, जूमिंग करके दिखावा तो क्वालिटी खराब हो जाता है। अरे यार तो जूमिंग ना दिखाओ तो क्या दिखाओ। सीधे चले जाओ करो। तो गाइस देखो, कलाकार हवा चल रही। थोड़ी सी कलाकार हवा क्या करिए। फोटो नौ कमेटी तो भाई बुलाओ लूंजन का। वो यार फकीर यार ऐसे मुस्कुरा क्या चीज लिपसिंग वाले वीडियो दिखाओ कैसे। वही गाना देख सकते हो हम मैक लेने जा रहे हैं फिलहाल। तो वो वाली वीडियो, प्रैंक वाली वीडियो बनाएंगे अभी फिलहाल। ये देखो अपना छोटा यमदूत भी खड़ा है। ये देखो आलू खुदाई चालू। ये छोटा यमदूत तो हमने मैक ले लिया फिलहाल। तो अब वीडियो बनाएंगे जाके इसी मैक लगा के। ये अपना छोटा यमदूत जो आलू खोद के अभी फिलहाल खड़ा हुआ है। और एक वो चल रहा है वहाँ पे अपना ट्रैक्टर। ये देखो अपना छोटा यमदूत। इसमें और बताना क्या क्या अपडेट करवाना है वो भी करवाएंगे। तो फिलहाल अभी पहुंच के बाइक तेरा मतलब जो वीडियो बनाएंगे फिलहाल। Through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the